ये देखो, ये मैंने काट दी। जो बड़ी लकड़ियाँ है ना उनके टुकड़े करने हैं। ये देखो, ये कुल्हाड़ी से काट रहा हूँ मैं। और इसमें दाल देखो कितनी ज़्यादा है, ये पापा जी ने कर रखी है। और ये दोनों ना मेरे पैर तोड़ने में बिल्कुल भी कसर नहीं कर रही है। नहीं मतलब वही तो भी तो ना और वो पीछे डोरा बांधने का डोरा पकड़ के भगाते हैं। ये साइकिल काम बीच में पता है बोरी। देखो ऐसा घंटा टाइप का रहता है ना, पटिया टाइप का, इसको काटने में बहुत दिक्कत आती है। कटता नहीं तो इसको फाड़ना पड़ती है। तो इसको बीच में से फाड़ने के लिए, दो टुकड़े करने के लिए क्या करते हैं, जैसे कुल्हाड़ी फंसेगी तो मैं यहाँ पे ये लकड़ी फंसा देता हूँ। तो ये चौड़ी हो गई, ठीक है। अब फिर यहाँ देंगे, ये देखो फट गई। नहीं दे रहा, अब नहीं फटेगा ये, इसको ऐसे वो नहीं टूट रहा। इन लकड़ियों में ना हमारी पूरी सर्दी निकल जाएगी और बरसात निकल जाएगी। इनको जलाने में हो सकता है कि गर्मी भी आ जाए। ज़्यादातर तो हम गैस ही यूज़ करते हैं, लेकिन ये तो एक सपोर्ट में रख दी हमने एक्स्ट्रा, ताकि सर्दियों में हमें लकड़ियों की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो ये सूखी लकड़ी मिल गई हमारे लिए, तो हमने वो इकट्ठी करके और यहाँ पे डाल दी। बढ़िया हो ये देखो, ये लड़ाई दोनों लकड़ियों से। देखो ये लड़ाई दोनों लकड़ियों से। और मैं खुला, जो कोई जीतेगा ना पहले तो हार जाएगा, एक चली जाएगी। ऐसा काम नहीं करेंगे, ये दोनों लड़ाई लकड़ियों से। देखिए कौन किसमें ज़्यादा कर रहा है। एक ने इधर लगा दिया ढेर, एक ने इधर लगा दिया, और मेरे से बोल रही है तुम काट काट के किसकी तरफ पटक रहे हो। भैया मेरे लिए तो दोनों ही अच्छे हैं, दोनों तरफ पटक रहा हूँ मैं काट काट के। तो लड़ाई नहीं करते, मैं काट लेता हूँ। वैसे तो मुझे ना एक टुकड़ा इधर धोखे की तरफ, एक टुकड़ा भाग की तरफ डाल देना चाहिए, लेकिन मेरा ढेर कहाँ है पता नहीं है। और ये दोनों झगड़ा कर रही हैं।
मतलब हंसी मजाक कर रही है ऐसे ही मस्ती में। ये मुझे मत मार देना तुम्हारी लड़ाई में। कितना काम किया तुमने? ज़्यादा नहीं किया। ये देखो उधर सुहानी और शिवानी जी दोनों ड्रेस एक सी जुड़वा। मैचिंग मैचिंग दोनों के कलर, दोनों बहनों के मैचिंग मैचिंग कलर हो रहे हैं इधर। चाचा और मम्मी के मैचिंग मैचिंग। हाँ हम दोनों की मैचिंग मैचिंग। मैं सबसे अलग। हाँ तुम सबसे अलग हो, सही में तुम सबसे अलग हो भैया। ऐसे पटक दो जा।